नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं पुराने जमे हुए कॉफ़ के बारे में कुछ टिप्स दूंगी, कैसे आप ऐसे पुराने कॉफ़ को जड़ से उखाड़ के फेंक देंगे। सर्दियों के मौसम में बहुत सारे इंसान को कॉफ़ की प्रॉब्लम होते हैं, जिससे वो बहुत परेशान रहते हैं। तरह तरह के मेडिसिन्स इंटेक करते हैं, सिरप लेते हैं, फिर भी परेशानी दूर नहीं होते हैं। आज मैं कुछ छोटे छोटे घरेलू नुस्खे बताऊंगी, जिससे आपको खराश से राहत मिलेगी और जो नाक और गला में वायरस रहते हैं वो सब दूर हो जाएगा। पहले जो इजी मेथड है वो बताती हूँ। गुनगुने पानी में नमक डाल के आप इससे गरारा कीजिए। इससे आपको बहुत जल्दी खराश से राहत मिल जाएगा और गले का जो वायरस है वो बाहर निकल आएगा। शहद एक एंटी इन्फ्लेमेटरी एंड एंटीबैक्टीरियल एजेंट है। इस गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद लेके आप इसे रोज़ाना पीजिए। इससे आपके गले का खराश दूर हो जाएगा, आप परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। लौंग हम बहुत सारे डिफरेंट वे से इंटेक करते हैं। जैसे हम गर्म पानी में इंटेक करते हैं। हम सिर्फ लौंग भी खाते हैं। और गुनगुने पानी में आप लौंग डाल के उसको बॉईल करके आप उसका इंटेक कर सकते हैं, या फिर चाय के साथ भी आप लौंग इंटेक कर सकते हैं। इससे आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, लहसुन, गर्म या भजा हुआ लहसुन आप इंटेक कर सकते हैं। इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होते हैं, जिससे आपके गले का खराश बहुत जल्दी क्योर हो जाते हैं। और इन सब छोटी छोटी चीज़ों को अप्लाई करके अगर आपकी प्रॉब्लम दूर नहीं होते तो कंसल्ट अ डॉक्टर। मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को क्लिक कर दीजिए। मैं फिर से एक नई वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होंगी। टिल देन बाय।